You may want to stay home today. Hey guys, welcome back to another vlog of Life of Meth and जैसे कि आप सभी लोगों को मालूम है कि मैं घर से काम कर रहा हूँ और मेरा ऑफिस का टाइम ऑलरेडी हो चुका है, 9 बज चुके हैं एंड 10 मिनट बचे हैं, लेकिन फिर भी मैं घर पे ही हूँ क्योंकि मैं वर्क फ्रॉम होम कर रहा हूँ एंड दिस इज़ माई सिस्टम which I didn't connect. I still have time to turn on the laptop, but here's the thing. मेरा मॉर्निंग रूटीन तो ये रहता है कि यार सुबह उठो, फ्रेश हो, शावर लो, पूजा करो एंड उसके बाद अपनी दिन की स्टार्टिंग करो. बट आज कुछ थोड़ा सा अलग है. आई डिडंट एक्सपेक्ट दैट वाज हैपनिंग टुडे एंड बोलने से ज़्यादा अच्छा है मैं आपको दिखाता हूँ. सो लेट मी शो यू. समझ में आ रहा है आप लोगों को? हो सकता है अभी अच्छे से क्लियर ना हो रहा हो. चलो बाहर चल के दिखाता हूँ मैं आपको. तो शूज़ पहनना ज़्यादा ज़रूरी है. शूज़ पहन लिया. अब तो आपको समझ में आएगा कि मैंने शूज़ क्यों पहना. अभी भी समझ में नहीं आया. यहाँ पर हुई है स्नो स्टॉर्म और इतनी हैवी स्नो स्टॉर्म हुई है ये गाड़ी ढकी हुई है. मैं तो बाहर निकल के भी नहीं देखा. मेरे फ्रेंड सकार ने इज ऑलवेज देयर, उसने भेजा मुझे. तो देखो और अभी बर्फ गिरी रही है, देख रहे, इसलिए मैंने शूज पहना. ओह माय गॉड. मेरे पैर तो फ्रीज हो रहे हैं. देख लो ये देखो, इतनी बर्फ है. I don't know how to show you. अगर ये तो आपको यहाँ से समझ में आ गया होगा बर्फ कितनी है. देखो यार नज़ारा. वो गाड़ी का हाफ व्हील कवर है, वो गाड़ी आधी कवर है, उसके ऊपर आधी बर्फ कवर है, और पीछे वाले की तो ट्रक है. आई डोंट नो इफ आई कैन शो यू. लेट्स सी, लेट्स गो. देखो व्लॉग बनाने के लिए भी क्या क्या करना पड़ता है. भाई सब्सक्राइब कर दिया करो चैनल को. इसकी तो ट्रक पूरी भर गई, इतनी बर्फ गिरी है. ओहो, लोगों की कार वार सब फंसी है यार. वो फंसी उस बंदे की कार, शोर करके निकाल रहे हैं. बहुत बर्फ गिरी है. मेरी गाड़ी में इतनी है, मेरी गाड़ी पूरी कवर है. भाई ठंड भी बहुत है बर्फ में. इतना बर्फ का ले रहा है. भागो. ये भी ज्यादा जरूरी है. इतनी ठंड है और बर्फ भी बहुत ऊपर तक है. हीटर होने का फायदा. सिस्टम में लॉगिन तो कर दे, भले ही वाईफाई कनेक्ट नहीं हो रहा है. आई नीड वाईफाई टू वर्क, बट लेट्स जस्ट स्टार्ट इट. ओके. और हम रिटेक 2 लेंगे. मैंने अभी जीन्स डाली है, मैं शॉर्ट्स डाल के गया था. हम फिर से जाएंगे और हम फिर से आपको दिखाएंगे कितनी बर्फ है. चलिए बाहर. जितने लोगों को भी नहीं मालूम, अब आप देख लो. इसमें दिखा रहा है कि कम ऑन फोकस. There you go. Above 50 सेंटीमीटर बर्फ है. विंटर स्टॉर्म. Oh my God, I'm still. मुझे अभी भी ठंड लग रही है. So विंटर स्टॉर्म वार्निंग आ चुकी थी और लगभग 1 घंटे तक ऐसे ही चलना है. तो चलते हैं बाहर. चलो.
क्या है कि जहाँ तक अगर आप लोगों को नहीं मालूम है, सीन क्या है कि बर्फ़ गिर रही है। बर्फ़ गिरने से ठंड नहीं लगती, बर्फ़ गिरने के बाद अगर हवा चलने लगे तो ठंड लगती है, और वही हवा चल रही है। आई थिंक सो आई नीड कैब, दैट्स फाइन, सो लेट्स गो। आई थिंक सो पीपल आर आउटसाइड ऑलरेडी। और ये तो गड्ढे हम ही ने बनाए हैं खुद खुद के। जरूरी है यार। आ गई ट्रक। इनके में अलग ही पावर है भाई। Good morning. I didn't expect this. I didn't expect this much. I knew it was going to snow, but not this much. Yeah, I was like, my friend sent me the snap for the storm. I mean, like, what the heck? It was not yesterday night. Yeah, it was supposed to start yesterday. Yeah. Okay, those guys stuck. Oh my god. That's not good. That car's stuck. Anyways. तो अगर मैं जाते जाऊं तो बेचारों के रियल व्हील ड्राइव, फ्रंट व्हील ड्राइव है वो गाड़ी। I'm so sorry for those guys. They're stuck and they now keep shoveling. He's trying hard. Harder, keep try harder. भाई जिनको भी बर्फ़ का एक्सपीरियंस लेना है, शिमला, मनाली, कुल्लू, हिमाचल प्रदेश, वहाँ मत जाओ, कनाडा आओ। Get the visa and put your ass over here and then feel। बर्फ़ तो गिरनी है अभी नॉन स्टॉप। भाई क्या लगता है गाड़ी निकल जाएगी आपकी? तो फिर कर क्या रहे हो? क्यों पंगे ले रहे हो? आज कुछ नहीं होना। तनवीर भाई हैं, ये गाड़ी निकाल रहे हैं, इनकी ट्रक है। इनका नाम तनवीर है, मैंने शाहिद बुला लिया। आय हाय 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 हाय। Live at the top. My husband's stuck. Oh, he's your husband? No, he's around the corner at Edgemont. Okay. Apparently, at Edgemont and Briscoe, there's like 4 cars that are stuck. Oh my god. Oh god. That car is also struggling. फंस गई आज तो बहुत बुरी। निकालो निकालो। हाँ भाई 4x4 का फायदा देखो, गाड़ी सट्टा सट्टा निकला। इस चीज में तो मशहूर है। डालते जाओ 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 जाने तो कुछ नहीं है गाड़ी। आप तो साइड पे हो। पहले तो सही देख। रुक जा तनवीर भाई।
किधर? ऐसा काम है हाय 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 It is. Yeah. I know. Oh my God. वो तो स्नो ही साफ करने लगे वहाँ की रोड की. चल पड़ी उसकी गाड़ी उतने दूर तक. When I left, it wasn't that bad. Everyone is stuck over here. सारी मुझे भी भेजनी है हैं? मेरा फेसबुक पे अपलोड करो जाओ तनवीर भाई निकाल लो साइड से आप तो. नहीं निकलने आगे जाके फंसोगे तो क्या होता है वहाँ रुक के देखना फिर. आगे फंसी है कारें. आगे फंसी है कारें. ऐसा मेरी अपनी गाड़ी के साथ लो हम मर्सिडीज के साथ कहाँ मर्सिडीज का एम भी नहीं दिख रहा उसमें. I think mine is It's not that much cold. तो मत फंस जाना भाई. तो तनवीर भाई रोड साफ करने में लग गए. उनकी 4x4 है तो सोच रहे हैं कि I think so we should buy this truck. If I had the money, I would have. Oh. Do you want me to do the big one? I'll show you do the small one. People are really helping in Canada. Look, that guy is helping. God. And the other car is also stuck. यही एंड करते हैं. जितने लोगों को भी अच्छा लगा हो, डोंट फॉरगेट टू हिट सब्सक्राइब बटन. सी यू गाइस इन द नेक्स्ट व्लॉग. स्टे सेफ और ड्राइव आराम से करो. That's the car. Why you trying to ਉਹ ਬਈ ਮੈਂ ਵੀ ਕੈਨੇਡਾ ਆ ਰਿਹਾ. ਵੀਜ਼ਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਮੇਰਾ. I'm pretty sure the Dairy Queen worker got my order wrong because I ordered a nice sundae and what I got was a freaking blizzard! ਨਾ ਰੱਬਾ ਇਦਾਂ ਰੋਡ ਨਹੀਂ ਗਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ. ਖਾਲਾ ਪਾਲਾ ਜਿੰਨੀ ਸਨੋ ਪਾਉਣੀ ਆ ਇਹ ਤਾਂ ਮੀਂਹ ਵਰਦੇ ਚ ਪਿੰਡ ਪੱਠੇ ਵੱਢ ਲਿਆਉਂਦੇ ਸੀ. ਇਹ ਨਹੀਂ ਉਹ ਦਿਹਾੜੀਆਂ ਛੱਡਦੇ. ਭੁੱਲ ਜਾ ਭੁੱਲ ਜਾ.
You may want to stay home today. Vacuum or snow plow.